तक? नहीं नहीं, वो शेड की वजह से। मोती को थोड़ा दूर करूं या नहीं? थोड़ा इतना गैप दूं? नहीं आपस में ना लड़े। ओए होए, अब आ रहा है। एंड हो गया। यही है असल तो आधा। वीडियो ले लो। ये गोली सही है? अरे मैंने बोला है रखी है मैंने इसके अंदर यार, मैडम वो रखी है ना ये वाली बड़ी